अभी देखिए तो अभी अभी आगे आगे जादू देखिए होता है क्या। ये पकने दे इसको, ये निकलने दे। ओके ठीक है। अच्छा जी, अब क्या करेंगे, इसका जो कैप है हम इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे। ये जो निकल रहा है एक्सेस इसका निकलने दे, कुछ नहीं होता। ठीक अच्छा। है, इसके अंदर वो सारा चला जाएगा। ये आपकी जो खांसी गले के अंदर एक खराश सी नहीं होती है, हाँ। बोलते हैं फौरन से खांसी, क्योंकि सैकड़ों, देखिए एक चीज के हजारों सैकड़ों इलाज हैं। यही सबसे बड़ा मसला है। ये सबसे बड़ा मसला है। हाँ, बोलते हैं लोगों को यही मसला है। ये पक गया अच्छे तरीके से। अब ये देखो स्टीम निकल रही है इसके अंदर से। देखिए अब इसके अंदर से क्या है, ये सारा का सारा निकलता रहेगा। लेकिन हमने करना ये है, अब ये मैंने आजमाया, मैंने एक बार नहीं, ये भुरभुरा रहा है, देखिए जैसे बैंगन को भुरभुराते हैं, जैसे बैंगन को भुरभुराते हैं, बाहर से देखिए ये निकलना शुरू हो गया। अब ये निकलना क्या शुरू है, ये हनी इसके अंदर चला गया है। अच्छा। अब ये देखिए नीचे में निकल, बस ये पक गया। अब ये नीचे निकलना शुरू हो गया। ठीक हो गया। हाँ। चले जी, इंस्टेंट रिलीफ जिसको हम बोलते हैं ना, ये सिरप बना के आप रखें। अब देखिए इसको, चलें अब ये बच गया। इसके अंदर मैं क्या करूंगी, और काली मिर्ची डाल दी मैंने, ये लो। ठीक हो गया। बहुत मजे का, पक्का माल्टा है, बहुत ही मजे का, बहुत मजे का। ये देखिए अब ये डाल दिया। अब इसके अंदर थोड़ा सा होल हो गया है। अब हमने क्या, सुने सोच आपकी, अच्छा सोच तो से खाया हुआ है। ऊपर। ये तो अभी जिसको खांसी है घर में बना ले। ये मैंने आप जायके के लोगों के चक्कर लिए में 3-4 तीनों बनाई। क्या था, माल्टा है ना, माल्टा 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 माल्टा। ठीक है ना, ये देखिए ये चला गया इसके अंदर। और अब ये गर्म है क्योंकि अंदर। ठीक हो गया फिजा, अरे कमाल है। बहुत मजे का। ये देखिए ये है। अब एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद जब तक आपका वो बन जाएगा। ये देखिए सबके घर में माल्टा होते हैं। ये देखिए, और ये नियत देखे कंप्लीट नहीं हुई, अभी और बना है, और बन रहा है क्योंकि नहीं देखिए वो निकल गया है ना। हाँ। बाकी रस तो इसका इसके अंदर था। हमने है। थोड़ी सी काली मिर्ची और डाल दी, थोड़ा काला नमक और हनी डाल के। ये देखिए ये पक रहा है। अब ये देखिए अब ये बन गया सही, ये नजर आ रहा है ना पकता हुआ। ठीक हो गया। हाँ, अब हम इसको कर लेंगे इधर से रिमूव ऐसे। ये ले जी, ये असल शक्ल आ गई है इसकी। ये ले प्याली में, प्याली में डालेंगे तो नजर नहीं आएगा ना। प्लेट दो छोटे वाली, वो सोसर दो। ये ले, ये अब दिखाएं इनको। ये इसकी असल शक्ल आ गई। इस तरीके से आप लोगों ने करना है। ठीक है, चले जी अगले नुस्खे की तरफ चलते हैं हम। खांसी का वो भी, अब इसको मैं चम्मच से अंदर डाल के पीती रहूं? हाँ हाँ ओके, आराम से, कोई इशू ही नहीं है। ये हनी में ठीक अब है। दूसरा अगले, क्या बता हाँ रही? दूसरे वाला ठहर, उससे पहले ये देखो। सुनिए जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं पैदा, ये वैसे तो है नाइट मीठा मीठा नहीं, सही है, इसमें कोई वो तो है ही नहीं ना। तो बहुत छोटे बच्चे भी पी सकते हैं। 4 महीने से ऊपर वाले बच्चे पी सकते हैं। ठीक है, 4 महीने से फिर डॉक्टर कहेंगे कि हमने तो दिया नहीं। अब और अच्छा इसलिए हो गया क्योंकि ज्यादा देर तक पक गया ना, असल पक गया। कोयले का जो टेस्ट नहीं होता, कोयले का टेस्ट, हाँ वो भी आ रहा है। माल्टा बारबेक्यू कर दिया असल में आप, है ये कह सकते हैं। ठीक है, इतनी खूबसूरती कहाँ से लेके आई है? ये मैं मुल्तान से लेके आई हूँ। आपने तो चलो पकाने के लिए लिए, मुझे कोई तंग करे कोई छेड़ा तो मैं तो मारने के लिए ले लूं, इतनी खूबसूरत है। चलो शुक्र है। नहीं मैं डर रही थी, मैंने कहा वो ना हो कि फिजा चेक ही करवा ले इसको। बहुत प्यारी बनी हुई है। तो ये चूल्हे पे काली तो नहीं हो जाएगी? नहीं देखते हैं। काली जी हम बनाने जा रहे हैं यहाँ पर खांसी के नुस्खों का एक जबरदस्त इलाज। अच्छा देखिए अगली चीज है, माल्टा आया हुआ है जोबन पे। ठीक है, सबसे पहले तो ये बात है कि आप माल्टे का फायदा उठाएं। ये माल्टे का जिस तरह रस है, ये थोड़ा सा मेकअप से पहले आप थोड़ा सा विटामिन सी के तौर पे पहले आप इसको लगाएं। ये स्किन के अंदर पेनिट्रेट होके ना इरिटेट करेगा। जो लेमन है, सिट्रिक जिसको हम बोलते हैं, डायरेक्ट लेमन जो होता है, लेमन ये होता है कि जो ड्राई स्किन होती है ना उसको डैमेज कर देता है, क्रैक्स, क्योंकि वो ज्यादा तेज होता है। ठीक है, ये लेमन जो होता है इसके अंदर स्वीट भी, मीठा भी है ये। तो आप ये लगाएंगे, एक तो आपका रंग जो है गोरा होगा, ग्लो करेगा। दूसरा ये कि आपका मेकअप भी सही फिक्स होगा। और मेकअप की जिस तरह हम कहते हैं ना कि थोड़े से हमारी स्किन खराब होती है, डैमेज होती है, ड्राई होती है, तो ये वाला जो टाइम है, पहले मैंने एक छोटे कच्चे माल्टे का बताया था, आज मैं इस माल्टे का बता रही हूँ। ठीक है, ये थोड़ा सा रस लेके आप दिन रात लगाएंगे। मैं कहती हूँ देखते देखते ही, आज छोटे छोटे बच्चे नहीं हमारे जिनको आप क्रीम लोशन नहीं लगा दिन रात लगाएं, मजे से दिन रात लगाएं, दिन रात, सुबह शाम दोपहर आप लगाएं, कोई पाबंदी नहीं। क्योंकि विटामिन सी वाकई एक सी ऐसी चीज है, एक ऐसा सीरम है जिसको आप दिन में भी लगा सकते हैं, रात में भी। जैसे होता है ना सैलिसिलिक एसिड्स, कुछ ऐसे एसिड्स हैं जो कि आप दिन में लगाएं या रात में ना लगाएं। उसी तरह हाइड्रोलॉनिक के लिए हो गया, मगर ये आप दोनों टाइम लगा सकते हैं। ठीक है, ये देखिए ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा छोटे छोटे बच्चे जिनको आप जो रंग साफ करना चाहते हैं और उनका ये है कि आप कोई सीरम वगैरह नहीं लगा सकते केमिकल वाला, तो ये उनके लिए जो है ये बेहतरीन सीरम है। इतना सा सीरम उनको हर टाइम लगाएं, देखेंगे रंग कैसा साफ होता है। ठीक है, खराल को भी बोलूं लगाए ऐसी? बिल्कुल, बच्चों को। अच्छा फिर वो जो हम छिलका रगड़ते हैं वो क्या करते हैं, उससे क्या होता है? कौन सा छिलका? जैसे ऐसे छिलका पकड़ लिया उसको भी लोग रगड़ रहे होते हैं, वो भी बहुत करती होती थी, उससे क्या होता है? फ्रूट का छिलका करती होती थी। इसी तरह कीनू का छिलका, सेब का छिलका, केले का छिलका। बिस्मिल्लाह, ये देखिए ये इसके ऊपर रख दिया है हमने। ठीक है, मगर क्लोज में एक चीज दिखा दें, उन्होंने किया क्या, छुरी से एक बार दिखाएं, क्लोज कीजिएगा, ये दिखा दें। दिखाएं,
इसको, ठीक है। ये देखें, एक बार ये देखें, ये छुरी से पहले इन्होंने इसको ऐसे किया है, ऐसे नरम। सारा ये नरम कर दिया मैंने, ठीक हो गया। ये नरम कर दिया है, अब ये पक्केगा। पक्केगा कैसे? अब चूल्हे पे रखा है बुरबुराने के लिए। ये देखिए, ये है काली मिर्च, ठीक हो गया। ये मैंने इसके ऊपर डाल दी है काली मिर्च। सुनिए, मजे का होगा, बहुत मजे का होगा। अब ये ना कहिएगा लगाने के लिए, खाने ये के लिए। खाने के लिए, खांसी का टोटका, ये खांसी का टोटका, ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ है काला नमक, ये रहा, ये काला नमक है, वाह, काला नमक। पहले मैंने क्या डाला है? काली मिर्च। ये देखो पकना शुरू हो गया, इसको देखना जरा, क्लोज पे रखे इसको, ये तो यार जबरदस्त। ये देखिए, ठीक हो गया, ये पक रहा है। नहीं मुझे ये तो प्यार हो गया, मुझे क्या नुस्खा बन रहा है ये क्या है? किससे? इससे कि मुझसे? आपसे ही प्यार है तो फिर आपके नुस्खों से प्यार हो जाता है। अच्छा, फिर ये क्या डाल रही है? अभी डालेंगे हम इसके अंदर हनी। सब कुछ इसी पकते हाँ, हुए पे? पकते में डालेंगे, ठीक हो गया। तो बच्चे शौक से खा जाएंगे, बच्चे टेस्ट भी शौक अच्छा से होगा। ऐसे खाएंगे कि आप देखेंगे इसको, ठीक है। अभी देखिए तो, अभी आगे आगे जादू देखिए होता है क्या। ये पकने दे इसको, ये निकलने दे, ओके, ठीक है। अच्छा जी, अब क्या करेंगे? इसका जो कैप है हम इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे। ये जो निकल रहा है एक्सेस, इसका निकलने दे, कुछ नहीं होता, ठीक अच्छा। है। इसके अंदर वो सारा चला जाएगा। ये देखिए, ये पक रहा है, माल्टा पक रहा है। आज फिजा के शो में माल्टा पक रहा है, ठीक है। एक तो खुद माल्टा भी लग रही है माशाल्लाह, कपड़े कितने खूबसूरत रंग के पहन कर आई है। ये देखिए, अब पकना शुरू हो गया, ठीक हो गया। ये इसका क्योंकि नीचे चला गया ना सारी इसकी फ्लेम, इसको पकने दे। अच्छा, अब मैं इसका उठा के दिखाऊंगी आप लोगों को। सॉरी, ये आपकी जो खांसी गले के अंदर एक खराश सी नहीं होती है, हाँ। बोलते हैं फौरन से खांसी, क्योंकि सैकड़ों, देखिए एक चीज के हजारों सैकड़ों इलाज हैं। यही ठीक सबसे है? बड़ा मसला है। ये सबसे बड़ा मसला है, हाँ। बोलते हैं ये लोग, देखिए, उन ये लोगों को देखिए, यही ये पक मसला है। गया, ये पक गया अच्छे तरीके से। अब ये देखो स्टीम निकल रही है इसके अंदर से, देखिए। अब इसके अंदर से क्या है, ये सारा का सारा निकलता रहेगा, लेकिन हमने करना ये है, अब ये मैंने आजमाया, मैंने एक बार नहीं, ये बुरबुरा रहा है, देखिए जैसे बैंगन को बुरबुराते हैं, जैसे बैंगन को बुरबुराते हैं, बाहर से देखिए ये निकलना शुरू हो गया। अब ये निकलना क्या शुरू है, ये हनी इसके अंदर चला गया है। अच्छा। अब ये देखिए नीचे भी निकल, बस ये पक गया, अब ये नीचे निकलना शुरू हो गया, ठीक हो गया। हाँ। चले जी, अब फिजा इसको हम देखेंगे, ये देखिएगा, ये एक बहुत ही मजे का, एक प्याली देना मुझे, एक छोटी सॉसर दे दे मुझे। अब आप इसका टेस्ट देखिएगा कि इसका टेस्ट भी कितना अच्छा होगा, और एकदम से आपके गले को आप कहेंगे कि कमाल कर दिया आपने। अच्छा, ऐसा ऐसा आपके इंस्टेंट रिलीफ जिसको हम बोलते हैं ना, ये सिरप बना के आप रखें। अब देखें इसको, चलें। अब ये बच गया, इसके अंदर मैं क्या करूंगी, और काली मिर्ची डाल दी मैंने, ये लो, ठीक हो गया। बहुत मजे का, पक्का माल्टा है, बहुत ही मजे का, बहुत मजे का। ये देखें, अब ये डाल दिया, अब इसके अंदर थोड़ा सा होल हो गया है। अब हमने क्या, सुने सोच है आपकी, अच्छा हाँ, सोच तो से खाया हुआ है। ऊपर, ये तो अभी जिसको खांसी है घर में बना ले। ये मैंने आप जायके के लोगों के चक्कर लिए- में 3-4 तीनों बनाई, क्या था? माल्टा है ना आपका? माल्टा, ठीक है ना। ये देखिए, ये चला गया इसके अंदर, और अब ये गर्म है क्योंकि अंदर, ठीक हो गया फिजा। अरे कमाल है? बहुत मजे का। ये देखें, ये है अब। ओके, वेलकम बैक। इससे पहले जो खांसी का नुस्खा हमें जो माल्टा के साथ उन्होंने बताया ना, वो इतने मजे का था। मैं आपको कही थी कि मेरा शो छोड़े, जाके फौरन बनाए, सबके घर में माल्टा होते ये हैं। देखिए, और ये नियत देखे कंप्लीट नहीं हुई, अभी और बना है, और बन रहा है, क्योंकि नहीं देखिए वो निकल गया है ना। हाँ। बाकी रस तो इसका इसके अंदर था, ठीक हमने है। थोड़ी सी काली मिर्ची और डाल दी, थोड़ा काला नमक और हनी डाल के। ये देखिए, ये पक रहा है अब। ये देखिए, अब ये बन गया सही, ये नजर आ रहा है ना पकता हुआ, ठीक हो गया। हाँ, अब हम इसको कर लेंगे इधर से रिमूव, ऐसे। ये ले जी, ये असल शक्ल आ गई है इसकी। ये ले प्याली में, प्याली में डालेंगे तो नजर नहीं आएगा ना। प्लेट दो छोटे वाली, वो सोसर दो। ये ले, ये अब दिखाएं इनको, इसकी असल शक्ल आ गई। इस तरीके से आप लोगों ने करना है, ठीक है। चले जी, अगले नुस्खे की तरफ चलते हैं हम। खांसी का वो भी, अब इसको मैं चम्मच से अंदर डाल के पीती रहूं? हाँ ओके, आराम से, कोई इशू ही नहीं है। ये हनी, ठीक अब है। दूसरा अगले, क्या बता हाँ, रही? दूसरे वाला ठहर, उससे पहले ये देखो। सुनिए, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं पैदा, ये वैसे तो है नाइट सा मीठा मीठा नहीं, सही है, इसमें कोई वो तो है ही नहीं ना। तो बहुत छोटे छोटे बच्चे भी पी सकते हैं? 4 महीने से ऊपर वाले बच्चे पी सकते हैं, ठीक है। 4 महीने से फिर डॉक्टर कहेंगे कि हमने तो दिया नहीं। अब और अच्छा इसलिए हो गया क्योंकि ज्यादा देर तक ज्यादा देर तक पक गया ना, असल तो पक गया। कोयले का जो टेस्ट नहीं होता, कोयले का टेस्ट, हाँ वो जी, भी आ बिल्कुल। रहा है। माल्टा बारबेक्यू कर दिया असल में आप, हैं ये बहुत कह मजे सकते हैं, ठीक है।